A very good afternoon and a warm welcome to all our esteemed guests and to dear learners. I am Dr. Riya Tikrar from Radar Opus by BJN-RX, and we are here today to discuss a very interesting topic, solved cases with analysis and evaluation with Dr. B.K. Bhagat. We have Dr. B.K. Bhagat live with us right now. But before we go ahead with this webinar, most of you already know about Radar Opus software, but for those who don't, let me quickly give you an overview. Let me quickly show you the features and a little about Radar Opus. So Radar Opus homeopathic software is a name that we all are familiar with. It has an all-in-one revolutionary interface offering repertories, materia medica, and your patient files on one single simple platform. It comes enriched with more than 30 repertories, including synthesis repertory, which is highly reliable and flexible enough to suit your needs. With Radar Opus, you will have access to 1500 plus books and volumes in the references section, which is the largest collection among all the softwares available. The WinChip patient management tool helps you to keep track of your patients, consultations, pathology, etc., and helps you to extract information easily. There are a number of concepts and families for you to choose from to help you in your case analysis. You can even let Dr. George Vitholkas help you in solving your cases with his expert system. So you see why Radar Opus is the number one choice. It is fast, it is simple, flexible, reliable, and authentic. For Radar Opus users, we conduct free webinars and quizzes every week. We provide technical guidance, data protection, new updates, and free notes as well. So it is a whole package for you. For those who are interested, Radar Opus comes in these five packages, as you can see on your screens, and you can see the prices next to them. For more information on each package, please visit our website www.bjnrx.com. We do have a no-cost EMI offer available where you can pay an advance amount followed by 6 installments for next 6 months. So you can contact us on the given numbers or you can mail us as well. Also, to inform you all, we have a Diwali mega offer happening right now until this Diwali, that is 14th November. So you can avail a flat discount on all the packages. So for more information, kindly call us on these numbers and you can get the best offer for you. So if you still have doubts, even after telling you all that, if you still have any doubts, you can always experience the software for free before buying it. Simply download the free demo version available on our website. And if it's difficult for you to download it yourself because there's a little technicalities involved, then our team will help you download it and use it before buying very easily. So you can call us on the numbers. I will also mention those numbers in the chat for easy access. So thank you so much for listening. Thank you for your time. Coming back to this webinar, Dr. Bhagat, can we please have you here with us? So we have him right here with us. Dr. Bhagat is the professor and HOD of Case Taking and Repertory Department, Chandola Homeopathic Medical College and Hospital in Rudrapur. He has 30 years of teaching and practice experience. So we are really very honored to have you here with us, sir. Thank you for being here with us. But before I hand over to you, let me quickly explain our learners how this interface works. So on the right-hand side panel of your screens, you have a short chat box. You may type your questions or whatever message you have for Dr. Bhagat right there and press the button next to it to send it to us. I request you all to send your questions only after the lecture is over, as that might disturb him and we wouldn't want that. Without wasting any more time, since we have a time crunch of 1 hour, I don't want to miss out. I don't want you people to miss out on anything that Dr. Bhagat has for us to learn today. Let's start learning. Over to you, sir.
मैडम, वेलकम टू यस सर। वेलकम टू एवरीबॉडी सेमिनार। वेलकम टू माय डियर डॉक्टर्स एंड स्कॉलर्स। गुड आफ्टरनून टू ऑल ऑफ यू। आज हम लोग बहुत इम्पोर्टेंट टॉपिक पर डिस्कशन करने जा रहे हैं और वह बहुत इम्पोर्टेंट टॉपिक पर आज हम लोग डिस्कशन, जो हम लोगों की प्रैक्टिकल लाइफ में, अपने प्रैक्टिस में बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंस है। यदि हम लोग चाहते हैं कि इससे लाभ उठाना, आज आप लोग के साथ वो चीज़ शेयर करने जा रहे हैं जो हमारे आज टॉपिक जो दिया गया है, वो टॉपिक पर हम डिस्कशन करने जा रहे हैं। हमारा है सॉल्व केसेस विथ एनालिसिस एवोल्यूशन ऑफ सिम्टम। इसका बहुत ही इम्पोर्टेंस है हमारी प्रैक्टिस लाइफ में। आप सब जितने भी डॉक्टर्स एंड स्टूडेंट्स हैं, इस पर जो हम लोग फोकस करने जा रहे हैं, जिन लोग इस एनालिसिस और एवोल्यूशन ऑफ सिम्टम्स हम करेंगे, ये एनालिसिस एंड एवोल्यूशन ऑफ सिम्टम्स करने के लिए कैसे, किस रूप से करने से हमारा जो उद्देश्य है वह है सिमिलिमम मेडिसिन में पहुंचाना। कोई भी पेशेंट को यदि हम क्योर करना चाहते हैं तो हमारे लिए ये बहुत ही अति आवश्यक चीज़ है, सिमिलिमम मेडिसिन को हम प्रिस्क्राइब करें, और सिमिलिमम मेडिसिन प्रिस्क्राइब करने के बाद ही हम सही। इसलिए आज का जो टॉपिक है, ये जितना भी इसकी इम्पोर्टेंस दिया जाए वो कम होगा। इसलिए ये टॉपिक्स को सॉल्व करने के लिए हम लोग स्टेप जो है हम लोग को लेना पड़ेगा। हम लोग कुछ स्टेप्स, वो क्या है, 8 स्टेप्स हम लोग को लेके चलना है। जो 8 स्टेप्स में एक स्टेप ये भी है, एनालिसिस एंड एवोल्यूशन ऑफ सिम्टम्स पर विशेष रूप से हम लोग, एनालिसिस एंड एवोल्यूशन ऑफ सिम्टम्स जब हम फोकस करेंगे तभी हम अपने उद्देश्य पर सफल होंगे। वह उद्देश्य क्या है उसको हम लोग देखते हैं। वह रेपिटेशन के लिए हम लोगों को 8 स्टेप से गुजरना पड़ता है। पहला स्टेप टेस्ट टेकिंग, दो एंड इंटरप्रिटेशन, तीसरा डिफाइनिंग द प्रॉब्लम, जो चौथा पॉइंट है वह मेरा टॉपिक है, जो इस टॉपिक पर ही हम लोग विस्तृत रूप से चर्चा करेंगे, जो सॉल्व केसेस है मेरे, वह 3 केस आपके सामने हम लेके आए हैं, और वह केस को कैसे हम लोग एनालिसिस किए हैं, एवलेट किए हैं, उसके बारे में डिटेल हम लोग बताएं। और जब हम एनालिसिस और अब सिम्टम्स प्रॉपरली कर देंगे तभी आएगा इरेक्टिंग टोटलिटी, टोटलिटी को बनाना है। उसके बाद तब पार्ट आएगा जो रेपेटरी हमको रेपिटेशन करना है, उसके बाद रेपेटरियल रिजल्ट आएगा, उसके बाद रेपेटरियल रिजल्ट को एनालिसिस करके जा करके मेडिसिन पर हम लोग पहुंचने का काम करेंगे।
इसके मतलब है ये हम लोग ऑफ सिम्टम्स और एवोल्यूशन ऑफ सिम्टम्स ये यदि समझना चाहते हैं तो केस का हम लोग को सहारा लेना पड़ेगा। हम लोग मान के चलते हैं कि हमारा जो 8 स्टेप है रिहैबिलिटेशन करने के पहले वह पहला स्टेप है वह केस। हम मान के चल रहे हैं कि केस टेकिंग हमारा प्रॉपर हो चुका है और उस प्रॉपर केस टेकिंग के बाद ही जो काम हम लोग का होता है जो विषय है वह उससे रिलेटेड है वह है फोर्थ नंबर जो आप देख रहे हैं क्लासिफिकेशन इसको एनालिसिस करते हैं। तो चलिए हम लोग एक केस की हेल्प लेते हैं और लेने के पहले हम लोग समझ लेंगे एनालिसिस एंड एवोल्यूशन ऑफ सिम्टम्स एक्चुअली होता क्या है उसकी क्या इम्पोर्टेंस है कौन सा किस रूप से हम लेंगे किसको हम लोग नहीं लेंगे वह ज्यादा इम्पोर्टेंट होता है रिपीटेशन करने से पहले। तो इम्पोर्टेंट जो एनालिसिस की जो चर्चा है हम लोग पहले समझ लेते हैं ये एनालिसिस मींस व्हाट क्या एनालिसिस मतलब एनालाइजिंग द सिम्टम डिवाइड द सिम्टम्स इनटू ग्रुप्स। जो भी केस रिकॉर्ड हम लोग बनाते हैं हम लोगों को ध्यान देना पड़ेगा जो वो जो भी सिम्टम्स हमारे रिकॉर्ड हुआ है पेशेंट का वो सिम्टम्स किस ग्रुप में आता है वो ग्रुप ऑफ है क्या वो मेंटल जनरल है कि फिजिकल जनरल है कि पर्टिकुलर है कि कॉमन है कि अनकॉमन है कि क्या है कौन सा सिम्टम्स है जो उसको पहले हम लोग उसको हम लोग डिवाइड कर लेंगे डिवाइड कर उसके बाद नेक्स्ट जो स्टेप आता है उसी सिम्टम्स को जो हमने डिवाइड किया उसी सिम्टम्स को हम लोग क्या करेंगे उसकी वेटेज देंगे उसकी प्रायोरिटी बेसिस पर हम लोग उसको अलग करेंगे अरेंज करेंगे। ये एवोल्यूशन ऑफ सिम्टम्स मींस टू अरेंज द सिम्टम्स इन द ऑर्डर ऑफ हायरार्की और प्रायोरिटी विद एन आइडिया ऑफ इंडिविजुअल टू ग्रेड द सिम्टम्स। ये हम लोग जो प्रायोरिटी देंगे ये प्रायोरिटी सिम्टम्स की देने की क्या मतलब मतलब यह हमारे पैथी का जो इम्पोर्टेंट जो बात है वह है इंडिविजुअलाइजेशन। यदि हम केस को यदि इंडिविजुअल नहीं कर पाते हैं तो हमारे पैथी में सिंगल मेडिसिन सिमिलर मेडिसिन में पहुंचना बहुत ही मुश्किल हो जाता है। इंडिविजुअलाइजेशन पार्ट हमारे लिए हमारे होम्योपैथिक सिस्टम के लिए एक बहुत बड़ी ड्यूटी है। ये इनके माध्यम से ही हम किसी भी केस को सही माने में हम जो है सिमिलिमम का काम कर सकते हैं यह बहुत इम्पोर्टेंट है। तो हम लोग सामने आगे चल करके आपको हम केस दिखाएंगे भी समझाने की प्रयास करेंगे जो हमारे टॉपिक के अंदर है वह है ये केस में जो सिम्टम्स के एनालिसिस को एवलुएट करेंगे और एवोल्यूशन का जो प्रक्रिया है वह खास मेथड पर डिपेंड करता है जो हमारे जो ऑलरेडी हम लोगों को दिशा निर्देश दिए हैं गाइड किए हैं ये आप हमारे सिम्टम्स को किस उसको एनालिसिस करना है किस रूप से एवलुएट करना है ये बहुत ज़्यादा इंडिकेशन दिए हैं। उसमें से कोई खास जो हमारे स्टॉलवर्ड्स हैं जो हमें मार्गदर्शन दिए हैं ये सिम्टम्स को कैसे एवेल्यूएशन करें और इसके साथ साथ हम ये भी केस में प्रयास करेंगे आप लोगों को समझाने का ये हम लोग केस टेकिंग के समय लेते हैं उस सिम्टम्स को हम लोग कैसे रूब्रिक में चेंज हाउ टू कन्वर्ट द पेशेंट लैंग्वेज इनटू द रूब्रिक
यह भी आपको समझाने की प्रयास करेंगे इसमें, या कैसे हम लोग रूब्रिक में चेंज करते हैं। ये रूब्रिक में जब चेंज करना आ जाएगा तो उसके बाद सिम्टम्स जो भी हम लोग टोटलिटी में जो सिम्टम्स को जो भी हम लोग एवलेट करेंगे अकॉर्डिंग टू, तो उस सब सिम्टम्स को हम लोग एक टोटलिटी बनाने की कोशिश करेंगे जो टोटलिटी हमें इंडिकेट करेगा। आइसन करेंगे तो प्रॉपर रेपर्टोरियल चार्ट देने का काम करेगा। तो प्रॉपर रेपर्टोरियल चार्ट हमको लेने के लिए हमको क्या करना पड़ेगा, हम लोग को करना पड़ेगा टोटलिटी बनाना पड़ेगा, है ना। और जब हम लोग टोटलिटी बनाने के काम पे आएगा रेपर्टोराइजेशन, और रेपर्टोराइजेशन क्यों करना पड़ता है ये आप जान रहे हैं। इस जो है एनालिसिस का और एवोल्यूशन का जो इम्पोर्टेंस है उसके आधार पर यदि हम लोग रेपर्टोराइजेशन करेंगे रेपर्टरी का माध्यम से मिनिमम मेडिसिन में पहुंचाने का काम करेगा। ये फाइनल अथॉरिटी नहीं है, ये सिंपली रिपोर्ट है, वह हमारा एक टूल से एक औजार के रूप में काम कर लेंगे, लेकिन फाइनली जो हम सिम्टम्स हमने रिपोर्टेड रिजल्ट में जो मेडिसिन हमको शो करेगा दिखाएगा जो आगे चल करके आपको केस में दिखाने वाले हैं, तो उसमें से द हेल्प ऑफ मेट्रोमिडी का नॉलेज के हिसाब से हम उसको क्या करते हैं, फिर से हम उस पेशेंट उसको जानने की कोशिश करते हैं जी जो मेडिसिन हमारे रेपर्टोरियल चार्ट में दिखा रहे हैं वह किस मेडिसिन के साथ इस रहा है। दैट मीन्स ये यहाँ हम लोग सिमिलरिटी करेंगे, सिमिलिमम मेडिसिन में पहुँचने का काम करेंगे, और ये सिमिलिमम मेडिसिन आने के लिए जो काम हम लोग कर रहे हैं तो ये जो है व्यक्ति विशेष के आधार पर सिमिलरिटी मिला रहे हैं, दैट इज कॉल्ड। और ये इंडिविजुअलाइजेशन प्रोसेस जब हमारा कंप्लीट होगा तो हम लोग सही मेडिसिन पर प्रिस्क्राइब करेंगे। तो हमने अपने तीन केस को हम लोग सामने आपको दिखाएंगे, तो जो आपको एनालिसिस एवोल्यूशन ऑफ सिम्टम्स जो किस किस मेथड पर किस किस स्टॉल्स को हम लोग अक्सर फॉलो करते हैं, हेलमेनियन मेथड, कंटियन मेथड, बोनिंगसन मेथड, बोगर्स मेथड एंड गार्थ बोरिक्स मेथड, इसके अलावा हम लोग जो भी काम करते हैं वह फिर इरेक्टिव टोटलिटी बनाने का काम करते हैं। तो मेथड इसमें हेलमेनियन मेथड में जो दिया गया है वह है कॉमन एंड अनकॉमन सिम्टम्स की चेक, कॉमन में प्योरली कॉमन एंड सिक्योरली कॉमन, अनकॉमन में ठीक एंड पर्टिकुलर्स को ढूंढ लेंगे, फिर जनरल में मेंटल एंड फिजिकल, जनरल मेंटल जनरल में विल अंडरस्टैंडिंग एंड इंटेलेक्ट, और कैरेक्टरिस्टिक में तो ये हेलमेनियन मेथड में चर्चा होते हैं। फिर कंटियन मेथड में जो सिम्टम्स हम लोगों को मिलेगा वह कॉमन सिम्टम्स में पहले डिवाइड करेंगे, उसके बाद जनरल सिम्टम्स में मेंटल एंड फिजिकल को डिवाइड करेंगे, फिर मेंटल में फिर विल अंडरस्टैंडिंग करेंगे कौन कौन सिम्टम ऐसे हैं जो इसके अंदर आते हैं, फिजिकल जनरल में मॉडलिटीज एंड जेनेटिक्स को, फिर डिजायर्स एवर्सन को, मेंस्ट्रुएशन। नेक्स्ट वन वो है पर्टिकुलर्स, जो कॉमन है जो फिक्वेरियस पर्टिकुलर्स होते हैं जिसके तहत पेन साइट्स टाइम लोकेशन सेंसेशन की यहाँ पर जो फिक्वेरियस के अंदर होते हैं, और जो कॉमन है वो प्योरली कॉमन एंड। नेक्स्ट बोनिंगसन मेथड के अंदर ग्रैंड जनरेशन होता है फ्रॉम लोकेशन सेंसेशन एंड मॉडलिटी कंबाइन होकर के ग्रैंड जनरेशन दिया है, कॉन्फिडेंट फिजिकल जनरल और उनके हिसाब से जो मेंटल जनरल है वो डिफ्रेंसिएशन करने में हम लोग इसको हेल्प ले। बोगर्स मेथड में प्राइम इंपॉर्टेंस जो होता है पैथोलॉजिकल जनरल का होता है, उसमें पॉजिशन है, कॉन्कॉमिटेंट है, मॉडलिटी है, फिजिकल और मेंटल सिम्टम्स के हिसाब से भी
हम लोग डिफ्रेंसिएशन करने के काम लेते हैं। और यदि रिगार्ड बड़ी को रेगुलेट करना चाह रहे हैं, उसकी एनालिसिस करना चाह रहे हैं, तो उनके हिसाब से दो भाग में बांटा गया, जनरल जिसको एब्सोल्यूट सिम्टम कहते हैं, कंटिंजेंट। जनरल जो एब्सोल्यूट सिम्टम थे वो दो व्हिच आर कॉमन सिम्टम्स ऑफ द डिजीज, जो डिजीज जो पेशेंट लेकर के आता है सिम्टम से जो गार्ड बॉडी के हिसाब से वह एब्सोल्यूट सिम्टम कहलाते हैं या जनरल, और जो कंटिंजेंट है उसको उन्होंने सिम्टम्स ऑफ द इंडिविजुअल द सिमिलरली अनइम्पॉर्टेंट पिक्लियर कंटिंजेंट सिम्टम थ्रू वैल्यूलेस फॉर पर्पस ऑफ डायग्नोसिस आर द चीफ गाइडिंग सिम्टम फॉर द सिलेक्शन ऑफ द रेमेडी। ये मतलब पिक्लियर सिम्टम्स जो है अनइम्पॉर्टेंट सिम्टम में जो जो डायग्नोसिस के लिए सिर्फ काम में आता है, लेकिन डायग्नोसिस के लिए काम में नहीं आता, लेकिन हमारे लिए बहुत इम्पोर्टेंट है जो अनइम्पॉर्टेंट पिक्युलर सिम्टम, लेकिन इम्पॉर्टेंट है वह डायग्नोसिस के लिए वो इम्पॉर्टेंट नहीं है। इसलिए जो हमारे लिए जो इम्पॉर्टेंट है जो पिक्युलर सिम्टम है ना, जो अनकॉमन सिम्टम जो स्ट्राइकिंग सिम्टम है उसी को लेकर के हम लोग को चलना है। ये केस जो है हम लोग अभी समझने की कोशिश, जो भी सिम्टम्स का हम लोग एवलेशन करते हैं वह ये सब मेथड में हम लोग एज ए होल समझा रहे हैं, ये जो भी मेथड्स को हम यूज करेंगे वो उसमें हमको देखना पड़ता है जो केस हमारे सामने केस में जब केस टेकिंग हम लोग करते हैं तो इस चीज पर आपको ध्यान देना है। जो पेशेंट जब केस आपको आ रहा है समझा रहा है, आप सवाल कर रहे हैं, आप समझने की कोशिश कर रहे हो वो प्रॉब्लम क्या लेकर के आया है, तो उसमें आपको ध्यान देना पड़ेगा किस चीज पर ज्यादा जोर डाला, फोकस किस पर कर रहा है। जो फोकस बहुत ज्यादा जिस पर प्रायोरिटी दे रहा है आप ध्यान में रखिएगा, ये जिस हिसाब से वह अपने प्रॉब्लम को एम्फेसिस करेगा एज ए फिजिशियन, आपको लगता है ये इस पर पेशेंट ज्यादा फोकस कर रहे हैं और उसमें सबसे ज्यादा कष्ट में है, तो उसके हिसाब से आप उसकी प्रायोरिटी दीजिएगा और उसी प्रायोरिटी के हिसाब से हमारे समझ से जो हम अपने क्लिनिक में करते हैं वो आपको हम बता रहे हैं। जो भी सिम्टम्स इम्पॉर्टेंट होते हैं जो बहुत ज्यादा हमारे लिए काम में आता है होम्योपैथिक फील्ड में, जब तक सिम्टम्स नहीं करते हैं सही रूप से, जब तक सिम्टम्स को हम लोग सही रूप से एबलेट नहीं कर पाते हैं तब तक हम इसलिए केस्टिंग में बहुत ज्यादा ध्यान देने की जरूरत पड़ता है हम लोगों को। जो पेशेंट जो सिम्टम्स आपको बता रहा है वह से हम लोग लिखें और उसके लैंग्वेज में लिखने की कोशिश करें, तो क्या होगा ये आपको जब समय आएगा तो उसमें जब आप टोटलिटी बनाने की काम करेंगे तो उस समय आपको पेस्टिंग के हिसाब से ही आप उसको अलग कर पाएंगे। जैसे यहाँ पर देख रहे हैं कि एक केस हमारे पास आया था जो माइग्रेन का केस, माइग्रेन से बहुत दिनों से वो सफर कर रहा था, मेन जो प्रॉब्लम उसके साथ था वो था कि जब भी उसकी दर्द उसके डेट आता था और दर्द आने के बाद उसके नेक में एक्सटेंड कर जाता था और शोल्डर और ML बाई हार्ट प्रेशर एंड गुड। पेशेंट का जो प्रायोरिटी था ये डॉक्टर साहब उनको जब भी दर्द होता है नींद अच्छा से होने से हमको रिलीफ हो जाएगा, उसके जो ओपन ईयर में भी हमको जो है रिलीफ होता है, लेकिन यदि कोई नींद से हमको उठा देता है फ्रॉम स्लीप तो हमको बहुत तकलीफ बढ़ जाती है, ये उसमें हमको नींद में बहुत डिस्टर्ब होता है, नींद ठीक से आता नहीं, ये उसकी बहुत ज्यादा ये प्रॉब्लम में वो सफर। और एज उसकी 27 ईयर्स और इस बहुत दिनों से इसकी ये प्रॉब्लम चल रहा था और जब भी
तो सेटिंग तो इसमें बहुत ज्यादा जोर डाली थी कि जब जब सर दर्द होता था डॉक्टर साहब तब तब हमको नौसिया और वॉमिटिंग होता था। तो देखेंगे 3+ लिखे ऊपर में देखिए आप गुड स्लीप है जो गुड स्लीप बहुत ज्यादा उसको रिलीफ दे रहा था इसलिए उसमें वहां पर हम लोग डबल प्लस। जब भी एक प्रॉब्लम उसके साथ बोली ये जब भी हमको सर दर्द होता है तो खास करके जब राइडिंग इन ए कैरिज होते हैं जब गाड़ी घोड़ा में हम हो जाते हैं माउथ जो है उसको टेस्ट बीटर रहते हैं फूड टेस्ट उसके इंसिपिड था फीका था एवर्सन टू फूड था जब भी सर दर्द हो फ्लैचुलेंस विद इरेक्टेशन बट नो रिलीफ फ्लैचुलेंस होता था साथ में इरेक्टेशन भी होता था गैस बनता था लेकिन उसे रिलीफ नहीं होता था रेस्टलेस विद स्लीप स्लीपलेसनेस बेचैनी भी बहुत करती थी जिसके चलते दर्द के चलते और नींद भी नहीं होता था। नेक्स्ट वन उसकी फर्स्ट स्मॉल क्वांटिटी डबल प्लस यहाँ पर हमने दिए हैं प्यास उसको लगता था मुँह सूख करके थोड़ा थोड़ा पानी पीता था वैसे डस्ट एलर्जी उसके एलर्जी था उसके चलते उसको सर्दी जुकाम खांसी सब स्टार्ट हो जाता कभी कभी स्किन एलर्जी डेवलप कर जाता था डिजायरिस बहुत ज्यादा ऐसा था जे वो फ्रूट्स खाना इतना पसंद करती थी कहीं भी आने जाने के क्रम में भी वो फ्रूट्स साथ में रखती थी के साथ फ्रूट्स जरूर लेती थी मीठा भी खाने का बहुत आदत था स्वीट बहुत ही डिजायर था। तो जिस पर जो पेशेंट ज्यादा जोर डाला है उसमें देखिए हम लोग किसी में कोई फर्स भी नहीं है तो उसको हम लोग अपने किस्टिंग के समय ध्यान दिए हैं और उसके हिसाब से यही करना होगा जो मेरा प्रैक्टिस एक्सपीरियंस कहता है कि किस्टिंग के समय आप उसको देख लीजिए कि कौन सा फोकस कर रहा है और उसी को आप उसी हिसाब से 1+, 2+, 3+ या कोई जो बहुत ही कॉमन चीज है वो छोड़ दीजिए उसको तो उसके हिसाब से आपको प्रायोरिटी दे करके लिखना पड़ेगा। ऑब्स्ट्रक्शन ऑफ नोज भी उसको होता था नाक बंद हो जाए ब्रीदिंग एग्रावेशन था वही पैल्पिटेशन भी चलता था हील एंड टिप ऑफ टोज करेक्ट मिंटर सीजन जब भी मिंटर सीजन आता था हील और नोज टोज हेड में जब भी दर्द होता था वर्टेक्स में होता था और खास करके ठंड लगने से ज्यादा हॉट एंड सन हीट में बहुत ज्यादा और जब भी इसको सर दर्द होता था तो गर्म कपड़ा बांध देने से उसको रिलीफ मिल जाता था। कैरेक्टर ऑफ पेन कास्ट सिस्टम में वो बोल रही है जब से हमको 2006 में फीवर हुआ था बहुत दिनों तक फीवर चला था उसके बाद से अभी तक नहीं हुए NDWH हम अभी तक ठीक नहीं हुए ट्रीटेड बाय एलोपैथिक ड्रग एलोपैथिक ड्रग से उसमें ट्रीटमेंट हुआ था निमोनिया भी उस को बच्चे के लिए भी उसको ट्रीटेड जो है एलोपैथिक ड्रग हो रहा था और फैमिली हिस्ट्री में देखा गया उसमें मदर क्रॉनिक हेडेक जेनिटल होता था डायबिटिक पेशेंट था हीट ऑन सोल्स था मैक्सिमम परिवार में उसको सोल्स में हीट एंड बर्निंग होता था। मेंटल जनरल में जो हमने पाया वीपिंग हेडेक ड्यूरिंग सर दर्द जब भी होता था उसको वह रोना शुरू कर देती थी थोड़ा बाद पर उसको रोना आ जाता था कुछ भी घटनाएं उसके घटी है जीवन में उसको सोच लेती थी उसमें रोना जाता था लेकिन उस समय यदि उसको समझा दिया जाए कि और ज्यादा रोना बहुत ज्यादा तेज हो जाता था झूठने के नाम नहीं लेता था वहां पर हम लोग 3+ यहां पर दिए हुए ऐसे प्रॉब्लम जो उसके जीवन में घटा था वह देखा गया कि वह सोच सोच करके वो परेशान रहती थी हमेशा वो बात आता चलते रहता था घर बसा दिया था फास्टिडियस भी थी साफ सुथरा उसकी घर बहुत अच्छा लगता था खास करके इतना थी जिसका वर्णन नहीं जो वो रेस्ट नहीं ले पाती थी जब भी उसको प्रॉब्लम होता था कंप्लीट जो है वो रेस्ट तब तक वो रेस्ट नहीं लेती थी। एम्बिशन जो भी था वो उससे संतुष्ट नहीं थी उसमें एम्बिशन में उसको बहुत धक्का लगा था हुआ था सेंटिमेंटल भी थी वीपिंग उसको एमएल था एनालिसिस ऑफ सिम्टम्स अब इसी को हम लोग सिम्टम्स को हम लोग कैसे एनालिसिस सिम्टम्स को हमने किया ये पहले मेंटल जनरल को हम लोग देखा कि मेंटल जनरल क्या क्या है मेंटल जनरल
में वो इंडस्ट्रियस है, रेस्ट कैनॉट व्हेन थिंग्स आर नॉट इन द प्रॉपर प्लेस, फास्टिडियस, कंसोलेशन एग्रावेशन, ड्वेल्स ऑन पास्ट डिसग्रेस। ये एनालिसिस करने के बाद ये हम लोग को देखने को मिला। फिजिकल जर्नल जो आप देख रहे हैं है, वो फ्रूट्स एंड सूट्स में बहुत ज्यादा एवर्सन, फीस, चिकन एंड सावर, डस्ट एग्रावेशन था, वॉमिट्स फ्रॉम राइडिंग इन ए कैरी और थर्स्ट स्मॉल क्वांटिटी विद ड्राइनेस ऑफ माउथ। फिजिकल जर्नल में प्राप्त हुआ। पर्टिकुलर्स में उस केस में हम लोग क्या देखे, ड्यूरिंग हेडेक, नॉसिया एंड वॉमिटिंग, हेडेक एमएल बाय गोस्ट लेक, हेडेक एक्चुअली माउथ टेस्ट बीटर, तो ये हमने देखा। अब सिम्टम्स को एबुलेट करेंगे, सिम्टम्स एबुलेशन में आपको हम बताए हैं, एबुलेशन करेंगे उसकी प्रायोरिटी बेसिस पर करेंगे। तो प्रायोरिटी बेसिस पर हम लोग सिम्टम्स को हम लोग एक के बाद एक वन अप करवाना अनदर हम अरेंज करेंगे, जिसको इसके पहले हम बता चुके हैं। तो अरेंज किया गया, तो इस केस में देखा गया कि इंडस्ट्रियस बहुत इंपॉर्टेंट था, बहुत कम रेस्ट कैनॉट, रिलीज आर नॉट इन द प्रॉपर प्लेस, कंसोलेशन एग्रावेशन, ड्वेल्स ऑन पास्ट डिसग्रेस ऑकरेंस, डिजायर्ड फ्रूट्स, डिजायर्ड स्वीट, एवर्सन चिकन, एवर्सन सावर, डस्ट एलर्जी, ड्यूरिंग हेडेक, नॉसिया एंड वॉमिटिंग, ये इंपॉर्टेंट है। अब आइए ये पेशेंट की जो लैंग्वेज लोगों ने अभी आपको हम बताने जा रहे हैं, जो बहुत इम्पॉर्टेंट होता है, जो हम लोग को रूब्रिक्स में पेशेंट की लैंग्वेज को चेंज करना, और तो वो रिपीटेशन करने के पहले या लोग टोटलिटी बनाने के समय ये रूब्रिक में चेंज करना पड़ता है। और चेंज करने के लिए वो क्या था उसको हिंदी में हम अभी पढ़ रहे हैं और उसी को हम लोग जो है रूब्रिक में बदलेंगे और रिपीटेशन करेंगे। तो रोगी का कहना है कि काम करते हैं तो ठीक रहते हैं, हम काम करने के बिना रह नहीं सकते हैं, चाहे हम जब तक मेरा थोड़ा भी शरीर चलता है करते रहते हैं, जब तक हम काम को पूरा नहीं कर लेते आराम तक भी नहीं करते, इतना ही नहीं समा पर रख नहीं देते तब तक मन में शांति नहीं मिलता है, शांति नहीं मिलता है। हमारे सामने कोई भी काम पड़ा रहेगा तो लेते तब तक मन में बेचैनी बना रहता है, इसमें कोई टोक देता है या समझाने लगता है तो गुस्सा आ जाता है, मेरी घटनाएं घटती है चाहे छोटा हो या बड़ा, दिमाग में बैठे रहता है, कितना हो चाहे मैं मन में मन से निकाल नहीं पाते। खाने पीने की बात है तो हम फल और मीठा बहुत पसंद करते, मछली चिकन और खट्टा बिल्कुल ही पसंद नहीं करते, डस्ट हमें एलर्जी देता है और यानी उससे जुकाम खांसी एवं कभी कभी स्किन का रेस निकल जाता है, जब भी सर दर्द होता है निचली और उल्टी होने लगता है। यस को हम लोग को जो है रूब्रिक में बदलना है, और रूब्रिक में जब हम लोग बदल लेंगे और उसके बाद तब जाकर करके हम करेंगे। तो आपके सामने आप देखते होंगे रिपीटेशन ऑलरेडी रिजल्ट आपको यहाँ पर हम लोग दिए हैं, जो रूब्रिक को हम लोग कंसिडर करने के बाद जब इसकी रिजल्ट आया तो देखा गया ये सल्फर हस्त नेट्रोमोटाइना सिपिया लाइको फॉस्फोरस आर्सेनिक ये सब मेडिसिन हमारा शो करने लगा। तो सल्फर में हम लोग देख रहे हैं कि सबसे 18 सिम्टम को हम लोग लिए थे, 12 सिम्टम ही ये 28 पॉइंट लेकर के ऑलरेडी वो एक नंबर में आया। अब सवाल और यदि हम लोग कन्फर्मेशन करना चाहते हैं तो हम लोग इसको और एक मेथड से भी जा करके इसको लोग जांच कर सकते हैं, जिसका एडमिशन मेथड है। मेथड में हम लोग को जो सबसे इम्पॉर्टेंट सिम्टम्स जो होता है उसको हम लोग लेते हैं, उसमें हमने चार सिम्टम्स हम लोग, एक है इंडस्ट्रियस, एक रेस्ट कैन नॉट थिंक आर नॉट इन द प्रॉपर प्लेस, कंसोलेशन एग्रावेशन, और अब सवाल उठता है ये जो केस हम लोग देखे अभी, ये केस में
जहाँ पर पेशेंट की लैंग्वेज था, उस पेशेंट को लैंग्वेज को हम लोग कैसे हम लोग रूब्रिक में टेक्निक को अभी हम आपको बता रहे हैं। वो टेक्निक ये है, ये जब भी कोई पेशेंट अपने लैंग्वेज में कोई भी बात को रखता है, उस पर ध्यान देना होगा हम लोग को कि पेशेंट किस बात पर फोकस कर रहा है, एम्फेसिस कर रहा है, जोर डाल रहा है। जो फोकस करेगा जिस चीज है उसी को हम लोग क्या करते हैं, प्रायोरिटी देते हैं, उसी को हेडिंग बनाते हैं। इसलिए जो रूब्रिक है हेडिंग, और हेडिंग यदि हमको बनाना सीख गए, ये बेसिन जो कंप्लेन लेके आया है वो आधार पर हम लोग सिम्टम्स को हम लोग किस पर फोकस करा उसके आधार पर हम जब मेडिसिन को जब हम प्रायोरिटी देंगे तो हेडिंग मेरा तैयार हो जाएगा, और हेडिंग जब तैयार हो जाएगा तो आसानी से हम उसको रूब्रिक में बदल देंगे। रोगी का कहना था कि हमको ठीक नहीं रहते हैं, हमेशा काम करते हैं, और काम जब तक नहीं करते हैं तब तक हमारा तबीयत ठीक नहीं रहता। तो फोकस है जो काम के प्रति उसको मैनिया बहुत ज्यादा है, इसके मतलब ये हुआ। और मैनिया फॉर वर्क का जो रूब्रिक है वो है आपको इंडस्ट्रियल। इसलिए हम लोग ने जो इसकी जो रूब्रिक हम लोग ने कंसिडर किया वो हम लोग किया इंडस्ट्रियल। उसी ढंग से हम लोग यदि हम लोग एक फिजिकल का एग्जाम्पल लेते हैं तो पेशेंट बोलता है कि डॉक्टर साहब हमको मीठा खाना बहुत पसंद और फल खाना बहुत पसंद है। तो पेशेंट किस पर जोर डाल रहा है, पेशेंट जोर डाल रहा है फल खाना मीठा खाना। तो खाने का मतलब आप डिजायर की बात कर रहे हैं, तो डिजायर एंड एवर्सन ये हमको देखना पड़ेगा। ये डिजायर एंड एवर्सन जो है ये हमारा रूब्रिक है। डिजायर रूब्रिक जिस रेपर्टरी को हम सिलेक्शन कर रहे हैं जिसके माध्यम से हम केस को देख पहले सिलेक्शन कर लेना पड़ता है। यदि हम ये सिलेक्शन करते हैं कि जो रूब्रिक जो हम बना रहे हैं वह हमारा सिंथेसिस से कर रहे हैं, तो वह सिंथेसिस रेपर्टरी के अंदर जो प्लान एंड कंस्ट्रक्शन में जो प्लान दिया गया है ये डिजायर जनरल में रखा गया। तो वह जनरल चीज में जा करके हम लोग फूड एंड ड्रिंक्स में जाएंगे और जा करके हम इसको स्वीट्स हम लोग लेंगे। यहाँ पर आप देख रहे हैं ये फूड एंड ड्रिंक्स में स्वीट्स डिजायर जो है यहाँ पर लिया गया है। तो हम लोग रूब्रिक को हम लोग फॉर्म करते हैं जो पेशेंट की लैंग्वेज होता है, लैंग्वेज को हम लोग जिस पर पेशेंट फोकस करता है उसी को हम लोग फोकस को हेडिंग बना लेते हैं, और उस हेडिंग को हम लोग कंसिडर करते हुए हम लोग रूब्रिक को तब उसके बाद तब जा करके हम क्या करते हैं रेपिटेशन में उसकी टोटलिटी बनाते हुए अकॉर्डिंग उसके बाद जा करके हम लोग रेपिटेशन करते हैं। रेपिटेशन बहुत इम्पोर्टेंट इसलिए है ये बहुत सारे ऐसे इस केस में आप देख रहे हैं ये दिमाग के बाहर है, ये कौन सा मेडिसिन में ये सिम्टम सब पड़ा हुआ है। ये हम कितनों भी हम चाहे एक ह्यूमन बीइंग का माइंड का अपना मेमोरी का एक अपना कैपेसिटी होता है, और उस कैपेसिटी के अंदर ही तो इसके लिए जो हमारे पास जो टूल्स है वह टूल्स को हम लोग को हेल्प लेना ही पड़ेगा। हम प्रैक्टिस टूल्स को हेल्प लेने से क्या होता है, ये जो सही मेडिसिन है जो सिमिलिमम मेडिसिन है वह सिमिलिमम मेडिसिन में पहुंचने का मौका मिलता है। रेपिटेशन बहुत ही इम्पोर्टेंट है, और रेपिटेशन के लिए जो टूल्स है वह टूल्स भी बहुत इम्पोर्टेंट होते हैं। जो टूल्स को यूज करेंगे वह सिंथेसिस रेपिटेटरी बाद इस टूल्स को सिंथेसिस रेपिटेटरी को जो सॉफ्टवेयर में जो अवेलेबल है हमारे यहाँ वह है रडार ऑपस, जो बिफोर कम से कम 20 साल से हम इसको यूज करते हुए अभी तक आ रहे हैं। और ये जो कुछ भी आपको हम दिखा रहे हैं वह रडार ऑपस दिखा रहे हैं, इसलिए रडार ऑपस बहुत ही इम्पोर्टेंट है सॉफ्टवेयर जो हमें आज के जमाने के
सिम्टम्स आपको अपडेट सिम्टम्स होता है वो यहाँ पर अवेलेबल होता है, जो हम आसानी से उसको हम लोग करके रिपीटेशन करते हैं, रिपीटेड रिजल्ट उसका सही आता है और उसके एनालिसिस करके हम लोग मेडिसिन को प्रिस्क्राइब कर देते हैं। तो रिपीटेड रिजल्ट को जब भी एनालिसिस करेंगे तो थ्रू मेडिकल ही करते हैं, इसमें कोई संधि नहीं है, लेकिन कम से कम मेडिसिन में सोचने का जो औजार है वह है हमारा रिपेट्री और रिपेटाइशन और वह उसकी जो सॉफ्टवेयर है वह रहा होगा। तो चलिए नेक्स्ट जो हम डिस्चार्ज तो कुछ केस आपको हम दिखा रहे हैं जो आपको छोटा छोटे केस है जो आप हम लोग आसानी से ये समझाने की हम कोशिश कर रहे हैं। इसमें जी छोटा केस है लेकिन हमारे दिमाग से बाहर हो जाता है जी ये सिम्टम्स किस मेडिसिन के अंदर है, और पेशेंट के लैंग्वेज को यदि हम लोग समझ जाए और उसको यदि रूब्रिक बदलने की हम सीख जाए तो आसानी से इसको हम लोग कंप्यूटर के माध्यम से या रिपेटरी के माध्यम से इसको हम लोग देख लेंगे। तो एक केस आपको हम दिखा रहे हैं, एक किडनी कंप्लेन का मेरे क्लिनिक पे था। पेशेंट बोलता है ये सर दर्द में बराबर पेन किलर 5 साल से ले रही थी, कुछ दिनों से किडनी का तकलीफ आ गया है, अब बराबर उसमें दर्द हो रहा है। एक ये बात जो उसके पेन किलर लेने की आदत था बहुत दिनों से सर दर्द में, और उसके बाद से धीरे धीरे उसकी किडनी में प्रॉब्लम आ गया। दूसरे ये जब हम सवाल किए अच्छा और कोई प्रॉब्लम, तो उसकी अटेंडेंस बता रहा है कि डॉक्टर साहब हमको हम देखे हैं ये बहुत ज्यादा करने की आदत बना हुआ है, दस में उसको वासिंग मेनिया की शिकायत उसके अंदर बहुत ज्यादा, और उसकी फल खाने का बहुत पसंद करते हैं, खाने पसंद करते हैं, उसमें सबसे अधिक केला खाना चाहते हैं। यह पेशेंट की लैंग्वेज है और इस पेशेंट की लैंग्वेज से हम किसी के दिमाग में ये बात आ सकते हैं विदाउट द हेल्प ऑफ रिपेट्री या रादर ऑपस जो हम जिन पर पहुंच पाएंगे। तो चलिए पहला जो लैंग्वेज है उसको हम लोग पहले रूब्रिक में बदलते हैं। सर दर्द में बराबर पेन की नहीं थी, कुछ दिनों से किडनी का तकलीफ आ गया है, बराबर उसमें दर्द है, इसके मतलब प्रॉब्लम पेशेंट का कहाँ है, पेशेंट का फोकस है किडनी में, किसी तकलीफ है और किस लिए तकलीफ हुआ है वो पेन किलर लेने के लिए। तो ये इसके मतलब जो रूब्रिक होगा वह आपका वह चलते हुआ है, और क्या प्रॉब्लम हुआ है तो किडनी का प्रॉब्लम हुआ है, इसका चैप्टर जो है वह किडनी चैप्टर हो जाएगा और वह उसका आपको रूब्रिक बन जाएगा दैट इज एनालिसिस। दूसरा है उसे वॉशिंग मेनिया का शिकायत हो गया, तो वॉशिंग मेनिया ये कहां आपको मिले कि वॉशिंग मेनिया की बात हो रहा है, तो यहाँ पर आपको माइंड की बात है, माइंड से जुड़ा हुआ है, इसलिए माइंड चैप्टर में इसको हमको मिलेंगे, और वॉशिंग मेनिया जो है यहाँ पर ऑलरेडी हम लोग रूब्रिक में चेंज किए हैं, पहला लैंग्वेज को हम लोग किडनी एनालिसिस फ्रॉम, दूसरा हमने माइंड वॉशिंग है, और जनरल्स में यहाँ पर जो बनाना खाने की बहुत ज़्यादा इच्छा था तो फूड एंड ड्रिंक्स बनाना डिजायर ये हमने लिया, तो इसमें तो ऐसे छोटा छोटा केस है लेकिन बहुत सारे सिम्टम्स ऐसे हैं जो हम मैथमेटिका को पढ़ करके याद नहीं रख सकते, हम लोग आसानी से इसको हम लोग रूब्रिक में चेंज करके और राडार के साथ हम लोग रेडियोथेरेपी के साथ जा करके हम लोग देख सकते। नेक्स्ट केस ऑफ सीवियर वॉमिटिंग, पेशेंट बोल रहे हैं जो कुछ भी खाते हैं तुरंत उल्टी हो जाते हैं, पहला जब भी 3 महीने का गर्भ रहते हैं, और तीसरा है कि गर्भपात का इतिहास शादी के बाद से अब तक चल रहा है। तो ये 3 सिम्टम हमने जो भी बोला उसमें, तो जो कुछ भी खाते हैं तुरंत उल्टी हो जाता है, इसी चूंकि पेशेंट उल्टी पर जोर डाला है इसलिए उल्टा वह है सिंथेसिस रिपेट्री में वह स्टमक चैप्टर में दिया गया है, इसलिए हम लोग स्टमक में जाएंगे और उसका रूब्रिक हो जाएगा ईटिंग, और जो खाने के बाद होता है इसलिए ईटिंग आफ्टर इमीडिएटली आफ्टर ये रूब्रिक बनेगा। तो आप देख लीजिए ये रूब्रिक में हम लोग चेंज किए वॉमिटिंग ईटिंग आफ्टर इमीडिएटली आफ्टर, देन फीमेल जेनिटेलिया में एबॉर्शन मंथ थर्ड मंथ
एबॉर्शन होता था इसलिए इसका रूब्रिक हो गया एबॉर्शन मंथ थर्ड मंथ। नेक्स्ट वन जो उसका था जो वो पर्सनल हिस्ट्री उसके एबॉर्शन का था तो वो हिस्ट्री पर्सनल, तो उसमें आपको मेडिसिन आ रहा है सीकेडी का। ये आसान नहीं है जी, जितना आसानी से आपको अभी हम ये रेपेट्रियल रिजल्ट आपको आया है इसलिए हो रहा है। रिपीटेशन का ये बहुत बड़ा इम्पोर्टेंस है जी, रिपीटेशन करना सीख गए आप, रूब्रिक में फॉर्म करना सीख गए, एनालिसिस करना सीख गए, सिम्टम्स को एवलेट करना सीख गए, टोटलिटी बनाना आप सीख गए, तो है हम लोग रिपीटेशन करना। और जब हम रिपीटेशन करते हैं तो एक से एक केस जो हम ठीक कर सकते हैं। इसे बहुत सारे जो हम लोग इस ढंग से करते हैं। नेक्स्ट वन बहुत इम्पोर्टेंट, ये भी हमारे एक क्लिनिक का है जो अचानक ये बहुत दिन पहले की करीब हमको लग रहा है जी मोर देन 20 इयर्स की बात है जी, उसकी अचानक 12 साल की बच्चा एक फादर लेकर के आया हम, और उसकी जो प्रॉब्लम था हम जो देख रहे थे पेशेंट के लैंग्वेज में, ये चेहरे में बेचैनी के साथ घबराहट दिखाई पड़ रहा था उसके अंदर, बहुत मुँह और गला सूख रहा था, बर्फ जैसा ठंडा पानी पीना चाहता था, बार बार पानी चाहता था लेकिन वो निगल नहीं पाता था। इसके पीछे कारण था इसका केस क्या था, सलाइवरी डक्ट में उसको स्टोन फॉर्मेशन कर गया था और जिसके चलते उसकी जो सलाइवा बनना बंद हो गया था। कटिहार शहर के जितने भी डॉक्टर हैं वो बहुत सारे डॉक्टर उसको सलाह दे दिए थे, सजेशन दे दिए थे जहाँ आप इसको लेकर बाहर इसका सलाइवरी डक्ट का जो स्टोन है वो आपको ऑपरेट करके निकालना पड़ेगा, लेकिन वह इसलिए और पैसा से भी कमजोर था तो हमारे नाम पर यहाँ अपने क्लिनिक में आया और ये सिम्टम बताया, और सिम्टम हमने प्राप्त किया जो बार बार बारी बारी से हो जाता था और बचपन में उसे निमोनिया का शिकायत होता था। चूंकि पेशेंट बहुत सीरियस था और बहुत सीरियस अवस्था में हमारे पास उसको जो भी हमारे सामने ऑब्जर्विंग सिम्टम्स मिला उसी के आधार पर और पेशेंट के फादर की लैंग्वेज के आधार पर हमने सिम्टम्स को हमने कंसीडर किया और कंसीडर करने के बाद टोटलिटी बनाए वो है माइंड रेस्टलेसनेस एंग्जायटी कोल्ड वाटर आइस कोल्ड वाटर नोज ऑब्स्ट्रक्शन अल्टरनेटिंग साइड और जनरल हिस्ट्री पर्सनल लैंग्वेज लंग इंफ्लामेशन होता। तो इस रिपीटेशन के तो आया फॉस्फोरस और जैसे ही अब फॉस्फोरस 200 पावर का खिलाया गया तो एक हफ्ता के बाद ही पेशेंट आके डॉक्टर साहब हमको जो है सुबह ब्रश जब हम कर रहे थे उस समय जो है ब्रश करने के पत्थर मुंह से निकल कर आया और हमको सुबह 5 बजे हमको फोन करते हैं ये डॉक्टर साहब ब्रश करने के टाइम में ऐसा है। हम बोले भाई वो पत्थर को लेके आए, वो पत्थर लेके, और उस जब से 200 पार का मेडिसिन यहाँ पर हम खिलाए थे उसी समय से उसकी बेचैनी घट गया था जो बहुत ज्यादा बेचैन था। शाम से ही उसको धीरे जो है सलाइवा हल्का हल्का बनना स्टार्ट हो गया था और कुछ कुछ खाना पीना स्टार्ट कर दिया था, लेकिन डेज में जाकर के उस स्टोन वर्ड निकल गया। तो इस ढंग से पेशेंट का जो है रिलीफ जो है और रडार ऑपस के साथ हमने इस फॉस्फोरस मेडिसिन को सिलेक्शन किया। जो सर्जिकल केस था जो ऑपरेशन के बिना नहीं हो वह केस भी हमने रिपीटेशन के हेल्प ले करके जो है हम लोग फॉस्फोरस दूसरे दे पाए। और कहने का मतलब है ये डॉक्टर्स एंड स्कॉलर्स ये हम यदि अपने क्लिनिक में यदि एनालिसिस एंड एबुलेशन करना सीख जाए, सिम्टम्स को प्रायोरिटी देना सीख जाए, टोटलिटी बनाना हम लोग सीख जाए, यदि लोग ये सीख जाए ये कैसे हम लोग रूब्रिक को फॉर्म कर सकते हैं, ये यदि हम लोग सीख जाए तो हमको लगता है ये सिर्फ यदि आपको टूल्स आपके साथ हो, रिपीटेशन आपके साथ हो, तो आसानी से छोटा बड़ा से बड़ा केस को प्रैक्टिस में इसको सॉल्व कर सकते हैं। और प्रैक्टिस का यदि आपको
रिजल्ट लेना है प्रैक्टिस, चाहे छोटा एक्टिविटी में व किसी भी कंडीशन में, तो आपको हर हालत में आपको इसका हेल्प लेना ही पड़ेगा। इसलिए समझ से ये 30 साल से ज़्यादा का एक्सपीरियंस से हम आपको बता सकते हैं कि आप लोग भी इस चीज़ को आपको अपनाइए, टूल्स को अपनाइए और देखिए होम्योपैथी का जो ब्यूटी है, जो एसेंस है, जो के बाद जो प्योर दिखाई पड़ता है वो आपको भी मिलेगा। और ये निश्चित रूप से हम समझ रहे हैं, आप समझ पाए होंगे आज का जो हमारा टॉपिक्स है, और वो टॉपिक्स बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक्स है जो आप रखने की कोशिश किए हैं। तो इसके लिए थैंक यू, थैंक यू सो मच सर। वी रियली लर्नड अ लॉट टुडे, आपसे हम बहुत कुछ सीखे आज, वेरी इनलाइटनिंग, वेरी इंटरेस्टिंग। आई वुड लाइक टू रिक्वेस्ट ऑल यू डियर लर्नर्स, प्लीज कमेंट इन द चैट बॉक्स विद योर क्वेश्चंस नाउ। हम लोग 1-2 मिनट में क्वेश्चन एंड आंसर सेशन स्टार्ट करेंगे, एंड अंटिल दे आर डूइंग सो आई वुड लाइक टू प्ले द वीडियो सर ऑफ just a second, I'm playing the video that Dr. Bhagat wanted to show you all. Hi, very good morning to all my dear teachers, doctors, hi students, and lovers of homeopathy. Teachers, welcome to doctors, my student Coaching Institute, and myself Dr. D.K. Bharat, welcome to Founder Teacher and Mentor Coaching Institute. Myself, my Dr. D.K. I am the Founder Teacher and Mentor.
किया है। सिग्नल तो चल रहा है ना, हाँ वही ये कंप्लीट ठीक हुआ। स्पेशली उन स्टूडेंट्स लगता है उन्होंने अनुभव किया है तो इस इंस्टीट्यूट में जो भी हमने टीचर्स उनको बार बार से दिखाते हैं इस अपने अनुभव का उनको लगता है ये अनुभव उनके वेलकम टू मी एक डॉक्टर्स के रूप में करियर सक्सेस हो सकते हैं। इसलिए मैं ऑनलाइन टीचर कोचिंग इंस्टीट्यूट को ऑनलाइन शुरू किया है। मैं सही माने में आप लोग चाहते हैं स्पेशली हम अपने करियर स्टूडेंट्स लावर शॉप बना सकते हैं नौकरी ओरिएंटेड के अलावा यदि आप अपने करियर को उसके बाद डॉक्टर्स ओरिएंटेड को बना लेते हैं समझाने तो हम ये एक ऐसा सम्मानजनक डिग्री के साथ साथ अच्छे डॉक्टर का परिचय आप समाज में दे सकते हैं जी जो पीढ़ी का मानव है उसका आप सेवा कर सकते हैं। 10 सालों से एक ऐसी सक्सेस रही है जो आप सब जान ही रहे हैं और हमने इसी अनुभव किया है। ये सही माने में होम्योपैथिक मेडिसिन अपने किडनी को सही रूप से मेडिसिन तक पहुंच पाए किसी रोगी के लिए इंसिजन था और यदि अपने करियर रेमेडी के रूप में काम करता है कॉन्फिडेंस लेवल कम कठिन से कठिन बीमारी कठिन से कठिन तकलीफ और अच्छी नॉलेज हमारे मिलता कम से कम समय में फील्ड में क्योर करने में सक्षम होता है। ये अपना इंस्टीट्यूट है लेकिन इसलिए बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट बिना अपने करियर 10 सालों से जो भी स्टूडेंट आगे बढ़ाने का इस कॉन्फिडेंस लेवल नहीं होने के कारण के अपने फील्ड में गए जाते और सक्सेस ये हमने देखा है। मैं साहब के दिया हुआ हूँ मैं एक का 30 इयर्स मुझे मिला है कॉन्फिडेंस की और 30 इयर्स प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस का आप कर पा रहे हैं। आप चार आप भी अपना करियर अनुभव क्यों बना सकते बहुत सारे स्टूडेंट्स यदि ऑनर्स प्रैक्टिस ऐसे है मौका देंगे तो मैं आपके लिए वो पॉलिफॉर्मेंसी कर रहे हैं वो चाहते उससे भटक होंगे। इसी क्रम में आओ हम एक ऑफर आपको जाने के लिए 6 महीना या छोटा सा फ्री जो हमने फ्री आप 6 साल ऑनलाइन अपना इंस्टीट्यूट से क्वालिटी स्टूडेंट समझ में लेकर के लिए अपने सबको आभार करता हूँ। एडिमेन साहब चाहते जो बिल्कुल लगाओ तो आइए हमसे जुड़िए अपनाते हुए और कम से कम क्लासिकल वे में प्रैक्टिस करने के बारे में डॉक्टर्स एंड स्टूडेंट्स की प्रेरणा के समझने की प्रयास करें। हौसला उड़ा आप और लोगों की
प्रेरणा से ही निवेदन है हम और इसको आगे बढ़ाने का ये मैं अपने इस सही माने के माध्यम से अपने अपने प्रैक्टिस काल में निश्चित रूप से जो कठिनाइयों का सामना हमको करना पड़ा सभी होंगे तो कामयाबी का मार्ग दिखाने वाला बनाएगा निश्चित रूप से सही रूप से लॉस या लॉस लक्स लॉस सबको आज के लिए इजाजत चाहते हैं आप लोगों से लॉक के माध्यम से जो भी अपनी मेहनत के बल बदले अपनी टीचिंग एक्सपीरियंस के या समझने के अगर चीज ये सही माने आपको लगे अपने अनुभव को तो मेरा कंपनी स्टूडेंट के बीच या हमारे जो अपने डॉक्टर्स के आपके बीच उनसे सही दिखा दिया जाए और सही ट्रेनिंग जाए जो आपने फील्ड में निश्चय वह सक्सेस होंगे Still waiting for your questions, everyone. Please send us your questions right now because we are already running out of time. Quickly send us your questions so that we can take them up with Dr. Bhagat. Okay, sir. Do you want to say anything, sir, before we wind up since we really don't have any questions today? Hello? सर कैन यू हियर मी हाँ बोलिए हाँ जी सर मैं बोल रही हूँ कि आप कुछ कहना चाहेंगे हमारे लर्नर्स को कोई क्वेश्चंस तो आई गेस अभी तक नहीं आए हैं आई कांट रियली सी लर्नर्स को ही कहेंगे जो आ हाँ ठीक वो बात ये ओके सर धन्यवाद तो आपको भी थैंक यू सर थैंक यू सो मच for such a enriching experience where I would like to extend a very warm gratitude on behalf of Radar Opus team and on behalf of DGNRX and okay so we have one question sir can you repeat the Garth Borik method so if anybody has missed a part of this session or anything don't worry you will receive a replay link on your mail 24 hours after this webinar so you can always watch it again always learn again from Dr. Bhagat and we might even come with another session with him very soon so I don't think it's we have enough time to go through the session again So you can always watch the replay session. So all right, so let's wind up here. I apologize if I haven't, you know, really seen any question. If there was a question, I missed it. I'm really sorry for that. And also to inform you all, we have an upcoming webinar with Dr. Anne Vervaeck on the Family Finder and her other works on 7th of November at 4 p.m. You will soon receive the registration link on your mail and on our social media handles. I'm also giving you the link in the chat box right now so that you can quickly register yourself and don't miss the opportunity. So thank you so much, sir. Thank you, dear learners. The Homeopathic fraternity joined us here today. Thank you, everyone. Have a good evening. Keep learning. Thank you. Thank you, sir.